मेरी बेटी का नाम टीना सिंह है। वो 14 साल की है। उसके फेफड़ों में पानी था और उसको सांस लेने में भी बहुत दिक्कत हो रही थी। मुझको किसी ने कहा कि आशीष टंडन सर को दिखाइए हल्दिया हॉस्पिटल में। तो मैं उसको यहाँ पर लेके आया। सर ने देखा उसको अपनी बेटी की तरह और सारा ट्रीटमेंट किया। आज वो बिल्कुल स्वस्थ है और हमको यहाँ से डिस्चार्ज मिल गया है। मैं सर का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ। उनकी पूरी टीम का धन्यवाद करना चाहता हूँ और चाहता हूँ कि हर कोई यहाँ पर आए और सर से इलाज कराए, क्योंकि सर बहुत अच्छे हैं।